नमस्कार, मैं आर.एस. रोहिला आज आपको बताऊंगा कि बी हाइव की सर्वाइवल के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि समय समय पर मेरी वीडियोस आप लोगों तक पहुंच सकें। तो देखिए, आपके सामने ये एक बेसिल का पौधा है, क्योंकि जब हम बी हाइव लेकर आते हैं वो जनरली अक्टूबर या नवंबर का महीना होता है। जनरली हम लोग बी हाइव लेके आते हैं स्ट्रॉबेरी की पॉलिनेशन के लिए, या फिर उनको बी हाइव को पालने के लिए। तो बीज जो पालते हैं लोग जनरली, उन लोगों के लिए ये ज़्यादा एक अच्छी वीडियो है, जिससे कि उनको एक अच्छी हेल्प मिलेगी। ये देखिए, ये सामने आपके एक बेसिल का पौधा है। अगर हम बी हाइव को जिंदा रखना चाहते हैं, खासकर जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर के महीने में, क्योंकि इन दिनों में बारिश की वजह से फ्लावर्स जो है बहुत ही कम हो जाते हैं। अप्रैल, मई, जून तक भी फ्लावर इनको बी हाइव को या बीज को मधुमक्खियों को मिल जाते हैं, और ये घूम घूम के नेक्टर्स ले आती हैं और अपना हनी इकट्ठा कर लेती हैं। लेकिन जैसे ही बारिश का मौसम आता है, उनको फ्लावर्स नहीं मिलते हैं और वो या तो मर जाती हैं या फिर अपना बी हाइव छोड़कर भाग जाती हैं कहीं पर भी, जहाँ पर उनको फ्लावर्स मिले और हनी इकट्ठा करने के लिए मिल जाए अपने बच्चों के लिए। तो जुलाई के महीने में ये एक बहुत ही अच्छी क्रॉप है, एक अच्छा पौधा है, जो कि जैसे ही बारिश आती है तो बेसिल का पौधा फ्लावरिंग पे आ जाता है और इतना अच्छा फ्लावर खिलता है कि जितनी भी बीज या बी हाइव आपने बनाए हैं या मधुमक्खियाँ पाली हैं, वो सब की सब को नेक्टर मिल जाता है और वो बड़े आराम से जिंदा रहती हैं और आप उस बी हाइव को मेंटेन रख सकते हैं। अदरवाइज ये बी हाइव ख़त्म हो जाता है, मधुमक्खियाँ चली जाती हैं और आपको दोबारा से एक बी हाइव खरीदना पड़ता है, आपका पैसा दोबारा लगता है। तो इस तरह से आपका खर्चा भी कुछ बच जाएगा और हनी भी इकट्ठा होता है। तो आप कंटिन्यूसली बी हाइव में से 15 दिन में, 20 दिन में, महीने में जब भी मधु इकट्ठा होता है, हनी इकट्ठा हो जाता है, तो आप उसमें से हनी निकाल सकते हैं और बेचकर पैसा कमा सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी हेल्प मिल जाती है। जो लोग मधुमक्खियाँ पालते हैं वो कहीं पर भी आजू बाजू जहाँ पर उनका बी हाइव था, कुछ पौधे या खूब सारे पौधे बेसिल के लगा सकते हैं अप्रैल मई के महीने में, और जून का महीना वो ग्रोथ पे रहेगा, और जुलाई का महीना जैसे ही शुरू होता है, बारिशें भी इसी टाइम शुरू हो जाती हैं और इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग। ये देखिए, ये मधुमक्खियाँ आपको बिल्कुल क्लियर दिखाई दे रही हैं, कितनी खुश होकर वो नेक्टर इकट्ठा कर रही हैं, बड़ी चुस्ती दिखाती हैं, जिससे कि उनको ये पता लग जाता है कि फ्लावर की तलाश में रहती हैं। ये जहाँ भी उनको फ्लावर दिखाई देगा वो दौड़ी दौड़ी जाती हैं और अपना नेक्टर इकट्ठा करती हैं, जिससे कि उनका जीवन चलता रहे, उनके बच्चे जो हैं वो भी ना मरे और बी हाइव जिंदा रहे। बी हाइव से खूब सारा हनी भी निकाल सकें और अपनी कमाई को हम बनाए रखें, जिससे कि अच्छा खासा पैसा बी हाइव से कमाया जा सके, हनी से कमाया जा सके। तो ये एक बहुत ही अच्छी फसल है और इससे पॉलिनेशन भी बेसिल का बहुत अच्छा हो जाता है। इसमें से सीड भी बहुत अच्छा निकलता है, जो कि आप अगले सीजन के लिए उस बीज को यूज कर सकते हैं और एक अच्छी फसल ले सकते हैं। बी हाई भी बनेगा और आपको सीड भी मिलेगा। तो धन्यवाद।